Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to another vlog, and today is Canada Day 2022 और हम जो हैं आज कैनेडा पे बहुत सारी एक्टिविटी करेंगे, मेनली एट द स्क्वायर। तो चलते हैं। अभी इस वक्त टाइम हो रहा है 2:20 PM। आराम से सो के उठते हैं यार, आराम से। देखो कि कैनेडा डे तो इसका मतलब ये तो कि सुबह के 10 बजे से उठ के मैं बाहर चला जाऊँ, राइट। तो बेसिकली अब जो है हम दिखाते हैं आपको कि क्या चल रहा है स्क्वायर में। अभी कि थोड़ा सा स्टार्टअप हो रहा है कैनेडा डे। स्टॉल्स वॉल्स लग रहे हैं इस वाले पार्किंग लॉट में जो मेरी राइट साइड पे, यहाँ पे भी स्टॉल्स लगेंगे। तो हम लोग जाएंगे। कैनेडा डे का इवेंट जो है शुरू होगा 4 PM से। तो बॉनी क्रॉम्बी जो मेयर है मिस्सागा की, वो कुछ रिमार्क्स देंगी। उसके बाद थोड़े कुछ पता नहीं लोग आएंगे स्टेज पे टू से समथिंग और डू समथिंग। फिर बेसिकली 6 बजे से जो है डीजे शीजे आएंगे और फिर शुरू होगा और वो 10 बजे तक चलेगा। तो उस टाइम पे हम थोड़ा देखेंगे, खाना पीना कर लेंगे, शाम में स्नैक वैक कर लेंगे। और फिर उसके बाद जो है रात को जो 10:05 PM को होंगे फायरवर्क्स। उसके लिए हम घर पे आराम से बैठेंगे, घर पे आराम से बैठ के आपको फायरवर्क्स दिखाएंगे, बहुत मज़ा आएगा। और फिर कोशिश करेंगे ब्लॉग जल्द से जल्द अपलोड करें ताकि आपको सब जो है एक्शन फौरी तौर पे पहुंच जाए। कैनेडा डे की शुरुआत करते हैं चाय से। देखिए मैं जोन सा भी डे हो, कैनेडा डे हो या किसी के बर्थडे हो, चाय इज रियलिटी। और यहाँ पे भी कुछ धनिया शनिया डल रहा है भाई। तो भी हैवी सीन बन रहा है। अब चाय के साथ स्टार्ट करते कैनेडा डे और फिर सेलिब्रेशन का आपको बताते कि आज क्या आइटिनरी है। अभी साइंस ऑफ लाइफ आ रहे हैं चाय पे। तो अभी देखते हैं कि भाई ये ओह एकदम से अभी मैंने बोला और ये शुरू हो गया फड़फड़ाना। चलो भाई लेट्स गो। और यहाँ पे भी धनिया के हो चुका है इंटीग्रेशन। तेरे की थोड़ी सी कोटिंग वगैरह आना शुरू हो गई है और मे भी 1-2 और मिनट देते हैं इसको, फिर लाते हैं। ये चेक करें, ये है सर नाश्ता है, ठीक है ना। हमारा तो नाश्ता हल्का फुल्का है। यहाँ पे जो नाश्ता है ना, ये देख रहे हैं आप, एडम चीज़ जो हमने लिया ना स्पेशल एड ऑन इससे, वो इस पर लगी है सारी। और हमारा नाश्ता जो है वो इधर है, आप देखें, आपको दिखाते हैं। आप यूँ करें इसको और इसके अंदर से जो है अंडा निकलेगा धनिया वाला। और ये बटर भी है, जेली भी है, पक्की चीज़ भी है। बस चाय का वेट कर रहे हैं। अभी हम लोग निकलने वाले हैं सेलिब्रेशन स्क्वायर के लिए। चेक करेंगे, शाम का टाइम हो गया है और अभी भी 100% नहीं भरा हुआ। मतलब हेल्दी अमाउंट भरा हुआ है, लेकिन पिछले जब मैं तो यहाँ पे 10 साल से हूँ और पहले ना ये फुल इतना भरा होता था कि सड़क भी नहीं नज़र आती थी, इतना भरा हुआ होता था ये लोगों से। सो those old days, like 5 साल पहले या 6 साल पहले जब ये पूरा भरा होता था, I used to be in the thick of the action. Those were the golden days. ये क्या है, क्या कैसा क्राउड है ये, बोरियत। सिटी ऑफ मिस्सागा के लिए एक टिप है, ठीक है ना। यहाँ पे आ गए हैं सारे देसी और अरबी। अब आपने लाना है उजिया मजाजा वाली और अरिजीत सिंह टाइप लोगों को लाना है आपने, ठीक है ना। आप पता नहीं किसको ले आए उठा के, पता नहीं क्या नाम है इसका, ये मैं इधर लगाता हूँ, मुझे तो पता भी नहीं है कौन है। जब मुझे नहीं पता कि कौन है तो भी नीचे जो लोग खड़े हुए उनको थोड़ी पता होगा कौन है। तो ये मसला है। आप अभी जवाद अहमद या फ़ाखिर या पता नहीं अरिजीत सिंह के किसी सस्ते वर्जन को ले आते ना इधर, तो अभी फुल भरा हुआ होता है, समझ रहे हैं। टिप फॉर सिटी ऑफ मिस्सागा। अभी फिर पहुँचते हैं नीचे, देखते हैं क्या हो रहा है। लेट्स गो। कह रहा है यार, मुझे समझ में नहीं आ रहा कौन लोग हैं। अच्छा ज़बिया हलाल इन लोगों ने लगा दिया इधर, तो यहाँ पे भी कोई हलाल बंदा लगा देते भाई हैं? Oh baby, baby, please don't go.
हम अपने मतलब का काम करने जा रहे हैं। अब हमें एलाइजा वुड्स वगैरह से कोई परवाह नहीं है, हम जा रहे हैं क्या कहते हैं फूड ट्रक्स की तरफ। फूड ट्रक्स इस तरफ लगे हुए, बस हम लोग उस तरफ जा रहे हैं। फनल केक भी है, मैक्सिकन फूड भी है, और पता नहीं ये क्या है, ग्रीन कलर की वैन है, इसके अंदर से जो भी है तो शायद बंदा अवॉइड ही करे, लेकिन गुड स्टफ। बट अभी हमने जाना है अंदर उस पार्किंग लॉट में, वहाँ पे है मेन सीन। ये है ना मेन एरिया। देखो भाई बाकी सारी तफरी तो उधर हो रही है सेलिब्रेशन स्क्वायर में, लेकिन दिस इज़ द मेन। देखिए हमारे मतलब का जो काम है ना वो ये है। अब एलाइजा वुड्स आके जो भी कारनामा दिखाया अपना, अब एलाइजा वुड्स और जेसिया जो भी आगे करेंगे, हम तो ये खाने पीने के मामले में जो है ना हम पाकिस्तानी है सही। हमारे मतलब का खाना बन रहा है यहाँ पे, ये देख रहे हैं आप, ये वेनेजुएलन फूड ट्रक जो है ना यहाँ पे, ये वेनेजुएलन ट्रक जो है इसकी चिकन बन रही है नाइस। हम खाएँ क्या समझ में नहीं आ रहे हैं, इतनी सारी चॉइस। लाल meals.ca वाले हैं, देखते हैं क्या सीन है। बेसिकली इट्स लाइक कटा कट राइट। तो हमने डिसाइड किया है कि वी आर गोना गो फॉर दैट स्टर फ्राई दैट वी सॉ इन द आई जस्ट पुट इन द लास्ट वीडियो, बिकॉज दैट स्टर फ्राई इज समथिंग दैट्स न्यू। एवरीथिंग एल्स हियर, यहाँ पे जो सारी चीज़ें हैं वो जो नाइट मार्केट की वीडियो नहीं लगाई थी मैंने, उसके वही हैं सारे। सो दैट्स द ओनली थिंग दैट्स stir fry on it. So we're just gonna go for that. But the line is long. Oh, that looks so good. जो 2 चिकन भी हैं और एक बीफ भी है on fries. I think on fries is gonna be better, right? 1 chicken and 1 beef. They don't have any bags, so I'm just trying to figure out how to carry all of this. खाना हमारा इंतज़ार कर रहा है, लेकिन थोड़ा सा हम जो है ना वो एलाइजा वुड्स पता नहीं कौन आया हुआ है, ज़्यादा कमियाँ, उसको देखने जाते हैं। खाना वाना ले लिया है हमने और हम जा रहे हैं एलाइजा वुड्स को देखने। मुझे अभी तक नहीं पता कौन है भाई, मैंने गूगल किया तो कुछ 3-4 उसके गाने आ गए। अब उस पर लिखा हुआ है मल्टी, मैं यहाँ पे लगा दूँ मल्टी प्लैटिनम, पता नहीं कोई प्रोड्यूसर, पता नहीं कौन बना। सारे कैनेडियन बड़े मस्कीन है, जस्टिन बीबर निकल गया बस, और वो शॉन मेंडेस जो है वही 2 कैनेडियन है, और ड्रेक शेक तो खैर है ही हैवी सी, लेकिन एलाइजा वुड्स का पता नहीं कौन है। देखते हैं, मैं पहुँच रहा हूँ मैं। हम लोग आ गए हैं घर, सनसेट का टाइम हो गया और बस हमने कह दिया अभी हो गया बहुत ज़्यादा एलाइजा वुड्स और वो क्या नाम है पता नहीं टिपासी जो वो थे लेबर। हमने कहा भी अब हम फायरवर्क्स देखेंगे, यहाँ पे फटेंगे फायरवर्क्स, तो बस हम लोग आपको उसके लिए ही नेक्स्ट अब आपको तैयार करते हैं। कैनेडा डे जो है कोई भी डे हो चाय तो बनती है, ठीक है ना, चाय इज़ द वन कॉन्स्टेंट इन लाइफ। डे में चाय की एक्साइटमेंट इतनी है कि फ़ौरन फड़फड़ाना शुरू हो गई, सो यू नो दैट्स अ गुड साइन। बन गई है, ठीक है ना, अब हम लोग पियेंगे और इंतज़ार करेंगे फायरवर्क्स का। भाई बहुत हैवी कॉन्सर्ट हो रहा है बाहर, बहुत हैवी कॉन्सर्ट है इतने लोगों में, लेकिन यार खड़े होकर ना बंदा गर्मी में तब जाता है, तो यहाँ बैल्कनी से देख के अच्छा लग रहा है भाई। झूम रहे हैं हम, क्या कहते हैं 10 PM हो गए, 5 मिनट में फायरवर्क्स होंगे, तो आई एम जस्ट वेटिंग फॉर दैट।
ये अच्छा अभी ऑलरेडी फायरवर्क्स जो है शुरू हो गए, देख रहे हैं हम, ये फायरवर्क्स शुरू हो गए इधर और उधर भी फायरवर्क्स हो रहे हैं भाई। ये देखें, आपको नज़र आ रहा है, ये देखें आप, यहाँ पे बिल्डिंग के बीच में फायरवर्क्स हो रहे हैं, नीचे रश भी बहुत है, क्या कहते हैं, ये देखें। सो इट्स गेटिंग लिट बट मेन फायरवर्क्स आ रहे हैं, दिखाएंगे। 7 6 5 4 1 Big fireworks! Wow! That's the thing. The view from the living room as well. Check that. That's the premium view. The closest view, ये देखें। Look at that. And let's go out now and check out the views from the balcony back. Yeah, look at the fireworks behind me. Check it. Check it. Yeah. सभी उम्मीद है कि आप लोग को ये कनाडा डे का ब्लॉग पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। A very very happy Canada Day to everyone, to all my subscribers and fans. Really appreciate your love and support. Our channel is hitting बहुत सारे milestones hit किए और इंशाल्लाह
जैसे जैसे चैनल ग्रो होगा मैं आपसे कुछ माइलस्टोन शेयर करता रहूँगा, अभी थोड़ा इनिशियल स्टेजेस में। बट उम्मीद है कि आपको कैनेडा डे का ब्लॉग पसंद आया होगा, आपको फायरवर्क्स पसंद आया और अलाइचा अवार्ड्स और वो जो सारा जो भी कारनामा चल रहा था। एंड उम्मीद है कि आपको अच्छा व्यू पॉइंट मिला फायरवर्क्स का। सो एनीवेज इस ब्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। और एलेक्सा, टर्न ऑफ लाइट। Okay. अल्लाह हाफिज़।